Assalamu alaikum. Beta, I'm Professor Ramzan, speaking from Spear College, Kano. Today we'll start our lecture number 3, poem The Solitary Reaper. Solitary Reaper तनहा फसल काटने वाली. Solitary mean lonely, lone, soul, unaccompanied. Reaper mean harvester, binder, picker. Solitary Reaper is a poem or as a representative of wonder. It was first published in 1807. Written by William Wordsworth. You know, William Wordsworth is a poet of nature and a renowned English romantic poet. Was born in 1770 and died in 1850. His occupation was a poet. His famous poems are The Prelude, Wandered Lonely as a Cloud, and The Lyrical Ballads. William Wordsworth was a lawyer's son, and his revolutionary faith broken by Napoleon's ambitions. But later, Wordsworth was consoled by his sister Dorothy. In this very poem, The Solitary Reaper, the main themes are everlasting beauty and sorrow are the major themes of this poem. The poem presents two things: the labor of that girl and her expression of sorrow. This poem is written as a recollection of an overwhelming emotional experience. It is about a song sung by a solitary reaper. According to the poet William Wordsworth, he says, "Behold her, उस लड़की को देखो, single in the field, खेतों में अकेली काम कर रही है. Yon solitary highland lass." Solitary mean soul, single. वो अकेली लड़की. Highland mean uplands, mountains, moors, hills, पहाड़ी लड़की. Lass. Lass mean girl, colleen, chicken. वो दूर अकेली लड़की खेत में काम कर रही है. Reaping and singing by herself. काट रही है और वो गा रही है खुद ही. We can find a lot of poetic devices or literary devices in the Solitary Reaper, such as apostrophe, allusion, metaphor, alliteration, assonance, and enjambment. With this, we can also find rhetorical questions. Rhetorical question is a sentence that is supposed to make the point clear. जिस तरह की
Will no one tell me what she sings? तो इस पॉइंट में बहुत सी लिटरेरी डिवाइसेस हैं। तो शायर कहता है स्टॉप हियर और जेंटली पास, यहां रुके, ये आहिस्ता से गुजर जाए। अलोन शी कट्स, अकेली वो लड़की काट रही है। एंड बाइंड्स द ग्रेन, और अनाज को बांध रही है। एंड सिंग्स अ मेलनकॉली स्ट्रेन, और वो सैड सॉन्ग गा रही है, अफसुर्दी के गीत गा रही है। मेलनकॉली मीन सैड, डिसमे, डिस्ट्रेस। ये वेरी इंपॉर्टेंट स्टैंजा है। ओ लिसन, अकॉर्डिंग टू विलियम वर्ड्सवर्थ, उसके गीत को गौर से सुनो। फॉर द वेल प्रोफाउंड, उस डीप वैली में, गहरी वादी में वो गाना गा रही है। इज ओवरफ्लोइंग विद द साउंड, उस आवाज के साथ वो बह रही है। ओवरफ्लोइंग मीन ओवरफुल, स्पिल ओवर or run over. More welcome notes to weary bands is overflowing with the sound. वो आवाज के साथ बहती चली जा रही है। No nightingale did ever chant, किसी बुलबुल ने भी कभी ऐसा गीत नहीं गाया। Chant me, sing, किसी बुलबुल ने भी ऐसा गीत नहीं गाया होगा। More welcome notes to weary bands, जिस तरह थके हुए बाजों को एक धुनें मिल जाती हैं, वेलकम नोट्स मिल जाते हैं। Weary mean tired, worn out, fatigued or exhausted. More welcome notes to weary bands of travelers, मुसाफिर जब थक हार कर बैठ जाते हैं इन सम शेडी हॉन्ट, किसी सायादार जगह पे। हॉन्ट मीन स्टैंपिंग ग्राउंड, ओ हैंग आउट, ऐसी जगह जहां बार बार जाया जाए। मुसाफिर थक हार कर जब वो बैठ जाते हैं तो उनके थके हुए बाजों को जिस तरह धुनें मिल जाती हैं, ऐसा वो गीत सुनकर वो उनको ऐसा महसूस होगा, मुसाफिरों को, ट्रैवलर्स को, टूरिस्ट को। अमंग अरेबियन सैंड्स, अरब के सहराओं में जब मुसाफिर थक हार कर बैठ जाते हैं और वो बुलबुल का वो गीत सुनते हैं, उनको नए धुनें मिल जाती हैं। और नेक्स्ट स्टैंजा भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। A voice so thrilling never was heard. Thrilling means sensing haze, exciting, stimulate, arouse or inspire, delighting sound. इससे पहले इतनी पुरजोश सेंसिंग हेज आवाज मैंने पहले कभी नहीं सुनी। In spring time, जिस तरह मौसम बहार में, फ्रॉम द कुकू बर्ड, जिस तरह कुकू बर्ड गीत गाते हैं। द कुकू फैमिली इंक्लूड्स द कॉमन और यूरोपियन कुकू, रोड रनर, कोयल्स, मालकोहास, काउस, कॉकल्स एंड एनीस। The Asian quail is a member of the cuckoo bird family. The Culiformes. It is found in the Indian subcontinent, China, and Southeast Asia. मौसम बहार में जिस तरह कुकू परिंदा गीत गाता है, ब्रेकिंग द साइलेंसेस ऑफ द सीज, समंदरों की खामोशी को तोड़ता हुआ। अमंग द farthest Hebrides. Hebrides mean a group of islands
इन स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड के दूर दराज जजीरों की उसमें भी खामोशी को तोड़ता हुआ उस कुकू बर्ड की आवाज आती है। इस तरह वो पहाड़ी लड़की गीत गा रही थी। Will no one tell me what she sings? It's a rhetorical question. क्या कोई मुझे नहीं बताएगा क्या वो लड़की क्या गीत गा रही थी? Perhaps a plenty numbers flow. Plenty numbers means sad song. शायद वो अफसुर्दगी के गीत गा रही थी। It means, इसका मतलब है कि शायर उस लड़की की लैंग्वेज को नहीं समझ पा रहा था। पहाड़ी लड़की की लैंग्वेज समझ नहीं आ रही थी। शायद कि वो अफसुर्दगी के गीत गा रही थी। For old, unhappy, far off things, पुराने, नाखुशगवार और दूर दराज चीजों के बारे में वो गीत गा रही थी। And battles long ago, और पुरानी जंगों के बारे में गीत गा रही थी। फिर शायर खुद ही कह रहा, और इज इट मोर हम्बल, या वो कोई सादा सा गीत था। हम्बल मीन सिंपल सॉन्ग, सादा सा गीत था। फैमिलियर मैटर ऑफ टुडे, आजकल का जाना पहचाना का मसला था। सम नेचुरल सारो, हो सकता है उसको कोई कुदरती दुख हो, लॉस और पेन, खो जाने का या तकलीफ उसको कोई हो। दैट हैज बीन, जो उसको रही हो, कोई डिफिकल्टी, कोई पेन, एंड मे बी अगेन, या उसको दोबारा हो सकती है। इट शोज दैट द पोइट was not familiar with the accent and tone of that girl. लास्ट stanza में शायर खुद ही कह रहा है, whatever the theme, जो कुछ भी उसका थीम था, सेंट्रल आइडिया था, मरकजी ख्याल था, द मेडन sang, वो जो दुशीजा गीत गा रही थी, as if her song would have no ending, ऐसे लग रहा था कि उसका गीत खत्म होने वाला ही नहीं। I saw her singing at her work, मैंने उसको देखा काम करते हुए भी वो गीत गा रही है। And over the sickle bending, और जब वो द्रांति घास काट रही थी, द्रांति के पर भी उसको मैंने गीत गाते हुए सुना। I listened, मैंने उसको गीत को गौर से सुना। Motionless, without motion, साकत होकर भी मैंने उसके गीत को सुना। And still, और खामोश साकत होकर उसके गीत को मैंने सुना। And as I mounted up the hill, जो ही मैं उस पहाड़ी पर चढ़ता गया, the music in my heart I bore, वो मौसीकी जो मैंने अपने दिल में उठाई थी, वो गाना जो मैंने अपने दिल में बिठाया था, सुना था, long after it was heard no more, बहुत अरसे के बाद वो फिर मैंने उस गीत को नहीं सुना। The boy once again visited that area of Scotland, एक बार फिर शायर साल के बाद उस पहाड़ी पर गया, शायद कि वो गीत सुन ले, लेकिन शायर कहता है कि लॉन्ग आफ्टर इट वाज हर्ड नो मोर, फिर उसके बाद बहुत अरसा हो गया कि मैंने ऐसा गीत नहीं सुना। दिस इज अ डिलाइटफुल पोएम बाय विलियम वर्ड्सवर्थ। तो इसको बेटा आपने इसके स्टैंजा, एक्सप्लेनेशन और उसके क्वेश्चन आंसर याद करने हैं। थैंक्स।